नीलम जी आपके लिए शायरी है तो ध्यान सुनिएगा, बड़े प्यार से आपके लिए मैंने बनाया है। शायरी की एक लाइन भी अगर पसंद आए तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा, लाइक करिएगा और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। हमारी चाहत है तुझे अपना बनाने की, हमारी चाहत है तुझे अपना बनाने की, हमने तो ज़रूरत की है तुझसे दिल लगाने की। अब तू हमें चाहे या न चाहे, अब तू हमें चाहे या न चाहे, लेकिन हमारी तो हसरत है तुझ पर मिट जाने की, हमारी तो हसरत है तुझ पर मिट जाने